नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फनऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कोरोना वायरस है या नहीं, अब आप सिर्फ मोबाइल पर चीख मार कर मालूम कर सकेंगे। एक अनोखा तरीका मुतारफ़ करवा दिया गया है कि मोबाइल पर छींक मारें और मालूम करें कि कोरोना वायरस है या नहीं। कोरोना वायरस फैलने के बाद से साइंसदान ऐसी टेस्टिंग किट तैयार करने के लिए जतन कर रहे हैं जिससे एक तरफ तेज़ी के साथ टेस्ट हो सकें और दूसरे इसके नतायज हतमी हों। IT माहिरीन भी इस हवाले से अपनी काविशें कर रहे हैं और अब अमेरिका की यूनिवर्सिटी ऑफ ओटावा के माहिरीन ने इस हवाले से एक ऐसी इख्तराही डिवाइस तैयार करने का ऐलान कर दिया है कि जिसके ज़रिए आप घर बैठे चंद सेकंड्स में कोरोना वायरस का टेस्ट कर सकेंगे, और वो भी सिर्फ अपने स्मार्टफोन को बरूए कार लाते हुए। डेली स्टार के मुताबिक यूनिवर्सिटी ऑफ ओटावा के माहिरीन ने ये डिवाइस दरअसल 2016 में तैयार की थी, जिसका मकसद उस वक़्त दुनिया में फैलने वाले ज़िका नामी बीमारी का टेस्ट करना था। अब इस सॉफ्टवेयर के प्रोजेक्ट लीडर प्रोफेसर मसूद तबीब आज़र का कहना है कि वो इसके सॉफ्टवेयर में कुछ ऐसी तब्दीलियां ला रहे हैं कि इससे कोरोना वायरस का टेस्ट किया जा सके। ये सॉफ्टवेयर ऐसा है कि आप अपने फ़ोन की स्क्रीन पर छींक मारेंगे या खांसेंगे तो इसमें लगा सेंसर स्क्रीन पर लगने वाले वायरसेस और बैक्टीरिया का तज्जिया करके आपको बता देगा कि आप में कोरोना वायरस मौजूद है या नहीं। मसूद तबीब का कहना था कि ये डिवाइस सिर्फ 60 सेकंड में यानी 1 मिनट में कोरोना टेस्ट के नताइज देगी। उन्होंने इसकी तैयारी के मुतालिक बताया कि आइंदा 3 महीनों के अंदर ये एप्लीकेशन तैयार हो जाएगी और लोगों को दस्तयाब होगी। इसकी कीमत मुमकिना तौर पर 45 पाउंड तकरीबन 8,700 रुपये होगी। ये डिवाइस एक सिक्के के साइज की होगी जिसे ब्लूटूथ के ज़रिए स्मार्टफोन से मुंसलिक किया जाएगा और फ़ोन की स्क्रीन पर खांसकर, छींककर या तेज़ सांस मारकर कोरोना वायरस का टेस्ट किया जा सकेगा। तो मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज हमने बात की कि आप एक ऐसी ऐप तैयार हो रही है जो 3 महीने तक तैयार हो जाएगी कि उस पर आप अपने मोबाइल पर सिर्फ छींक मारेंगे या खांसेंगे या तेज़ सांस लेंगे और 60 सेकंड बाद आपको पता चल जाएगा कि आप में कोरोना वायरस है या नहीं। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी के साथ पहुंच सके। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।